हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम करने वाले हैं शूज़ की अनबॉक्सिंग। ये शूज़ ऑर्डर किया है मैंने अमेज़ॉन से। ये स्केचेस ब्रांड का है, वाइट कलर में। दो कलर्स अवेलेबल थे, एक वाइट और एक ब्लैक, बट मुझे ये ज़्यादा पसंद आया। ये ऑर्डर किया है मैंने 3643 समथिंग में, और 5U के साइज़ में है। वेरी ट्रू टू साइज़। आपका जो भी साइज़ आता होगा वही ऑर्डर कर सकते हैं। और बहुत ही लाइट वेट है, सुपर कंफर्टेबल। आप इसको पहन कर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।